हेलो दोस्तों, आज के हमारे इस नई वीडियो में आप लोगों को फिर से एक बार स्वागत है। निकल पड़े एक शानदार नाइट फिशिंग एडवेंचर पर। चारों तरफ अंधेरा, जंगल की शांत नदी, पानी की आवाज और ठंडी हवा। आज का सफर बहुत ही मजेदार होने वाला है। रात के समय में जाल लेकर हम नदी में मछलियां पकड़ने आए हैं। उम्मीद है कि आज हमें बड़ी बड़ी मछलियां मिलेगी। और जाल को कस के बांध देने के लिए इस तरह के 2 लकड़ी की जरूरत होती है, ताकि पानी में जाल को मजबूती से पकड़ा जाए। और जाल को ऐसे ही पकड़े तो ये हाथ में छूटने का चांसेस भी बहुत रहते हैं। जाल से भाग जा सकती है। वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि आज आपको देखने मिलेगा जंगल का खतरनाक रास्ता, रात का असली एडवेंचर, नदी का सुंदर नजारा और ढेर सारी मछलियां। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अमेजिंग नाइट फिशिंग एडवेंचर। अभी हम खड़े हैं नदी के किनारे। दोस्तों, रात का नजारा इतना सुंदर लग रहा है कि शब्दों में बताना मुश्किल है। ऊपर चमकते हुए तारे, बहता हुआ नदी का पानी और जंगल की आवाजें सच में दिल खुश कर देता है। तो अभी हम जाल को लेकर पानी की तरफ जा रहे हैं। नदी के किनारे चलते समय ना बहुत ही सावधानी के साथ चलना पड़ता है, क्योंकि मछलियां ना बहुत ही एक्टिव रहती है। धीरे धीरे जाल को पानी में डालना पड़ता है, क्योंकि शोर किया तो मछलियां भाग जा सकती है। ये देखिए दोस्तों, पानी कितना साफ है। छोटे छोटे मछलियां तो हमें पहले से ही दिखाई दे रहे हैं। तो इसका मतलब है दोस्तों, आज का फिशिंग बहुत ही शानदार होने वाला है। ये देखिए दोस्तों, पानी कितना गहरा है और बहुत ही ठंड भी है। रात का समय है ना, इसलिए पानी और भी बहुत ठंडा लग रहा है। जाल में हलचल तो बहुत हो रही है। देखते हैं मछलियां कितनी मिलती है। हमें तो लग रहा है कि आज किस्मत जरूर चमकेगी। और सच बताओ तो दोस्तों, दिल की धड़कन बहुत ही तेज हो रही है, क्योंकि लगता है आज बहुत बड़ी पकड़ मिलने वाली है। अरे वाह दोस्तों, देखिए जाल में इतनी सारी मछलियां मिले हैं। इतने सारी मछलियां देखने के बाद हमें ऐसा लगा कि हमारी सारी मेहनत सफल हो गई है। इनमें से 2-3 मछलियां तो बहुत बड़ी बड़ी है। सच में दोस्तों, रात में फिशिंग एडवेंचर करना मजा ही कुछ अलग सा होता है। तो दोस्तों, अभी ना हम आपको ये मछलियां देखने में कैसे दिखते हैं दिखाएंगे। और हाँ दोस्तों, आगे भी ये वीडियो ना बहुत ही खतरनाक और मजेदार होने वाला है, इसलिए आप लोग भी इस वीडियो में जरूर अंत तक बने रहना। तो चलो दोस्तों।
तो फाइनल दोस्तों ये देखिए हमें बहुत सारी मछलियां भी मिल चुकी है। आज की नाइट फिशिंग सच में बहुत ही जबरदस्त रही, हमने खूब एंजॉय किया, नदी का नजारा भी देखा और ढेर सारी मछलियां भी पकड़ी। तो दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों को कैसे लगी कमेंट में जरूर बताओ। और हाँ दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो ये देखिए दोस्तों इस बार भी हमें बहुत सारी बड़ी बड़ी मछलियां भी मिल चुकी है। तो आज का वीडियो यही खत्म करते हैं। और हाँ दोस्तों जाते जाते संदेश एडवेंचर्स वन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आगे भी इसी तरह की मजेदार फिशिंग और एडवेंचर्स वाली वीडियो आने वाले हैं। तो चलो दोस्तों अब मिलते हैं इसी तरह की एक नई एडवेंचर वाली वीडियो के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों।